अगर किसानों को मुआवजा नहीं मिल रहा है किसानों को एमएसपी नहीं मिल रही है किसान आत्महत्या कर रहे हैं, किसान दिल्ली के बॉर्डर में बॉर्डर तक आने की कोशिश कर रहे हैं, दिल्ली के राजधानी में आने की कोशिश कर रहे हैं उनको रोका जा रहा है उसने गलत क्या है गलत क्या है नितिन गडकरी जी एक बहुत ही अनुभवी नेता है बहुत ही स्पष्ट वक्ता है नितिन गडकरी जी का ये खासियत है वो तो झूठ नहीं बोलते जो उनके मन में है बोल देते हैं उनकी मन की बात झूठी नहीं होती तो मुझे नहीं लगता है कि गडकरी जो बोल रहे हैं और गडकरी जी ने जो बोला है उसमें कोई तफावत है इस देश के किसानों की, की हालत बहुत ही खस्ता है बहुत ही खराब है खुलेआम किसानों को देशद्रोही ठहराया जा रहा है किसानों की जो मांग है वो जायज मांग है एमएसपी की है और मुहाव जी की मांग है उसमें गलत क्या है लेकिन अगर नोटिस दिया है नितिन जी ने तो मुझे जरूर विश्वास है नितिन जी उस बारे में आत्मचिंतन करेंगे देश के किसानों की हालत असल में क्या है देवेंद्र फडनवीस ने कल एक बयान दिया है कि जो विरोधक है उनके पास ना नेता है ना नीति है और ना उनकी नियति है विकास कार्यो को लेकर और उनका क्या देवेंद्र फडनवीस जी भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार दस साल से चल रही है उनकी नीति उनके कामों के बारे में बता सकते हैं सत्तर साल में देश में जो विकास किया है वो विकास पंडित नेहरू जी से लेकर नरसिंह राव और मनमोहन सिंह तक मोदी जी और अमित शाह की सरकार में देश का क्या विकास हुआ है आप हमें दस बातें बताइए महाराष्ट्र में बताइए आप दस साल से सरकार में है सिर्फ पैसे की ताकत पर सेंट्रल एजेंसी के ताकत पर विधायक और सांसदों को खरीदना और सरकारें गिरा ना की यही आपका अगर विकास कार्य यही आपकी नीति है तो जरूर हमने कुछ किया नहीं है वो आपने ही किया है मोदी जी कहते हैं अजीत पवार ने सत्तर हजार करोड़ का घोटाला किया मोदी जी कहते हैं आदर्श स्कैम डिफेंस का सबसे बड़ा स्कैम है मोदी जी और भी बहुत कुछ कहते हैं भ्रष्टाचार के बारे में लेकिन वो सभी भ्रष्टाचारियों को लेकर मोदी जी देश चलाते हैं यही विकास है रणवीर को मेरा यही जवाब है यही आपका विकास है गैंग में गैंगवार होता है जिसने मुंबई का अंडरवर्ल्ड देखा है हमने देखा है तो जो गैंग्स थे बड़े बड़े उस गैंग में भी गैंगवार होता था और गैंग के ही लोग आपस में एक दूसरे के खिलाफ लड़ते थे शिंदे गैंग में अब वही गैंगवार चल रहा है एक मंत्री और एक विधायक विधानसभा में हथाफाई करता है एक दूसरे को गाली गलौज करता है और फडणवीस जी बोलते हैं सब कुछ ठीक है यही हमारा विकास है देश में महाराष्ट्र का ऐसा राज्य है जिसे पूरा देश फॉलो करता है गुजरात को तो महाराष्ट्र को फॉलो करना ही पड़ेगा मोदी शाह यानी गुजरात नहीं है ऐसे मोदी शाह गुजरात में आए और चले गए देश में गुजरात और महाराष्ट्र का रिश्ता हमेशा रहा है हम एक दूसरे के हाथ में हाथ डालकर विकास किया है जब से मोदी शाह आए हैं तब से ये दरार पैदा करने की कोशिश हुई इलेक्शन कमीशन पे मेरा विश्वास नहीं है जिस तरह से इलेक्शन कमीशन का काम चल रहा है वो तो इलेक्शन कमीशन नहीं है वो तो मोदी शाह कमीशन बन गया है हम सब लोग नियमों का पालन करेंगे और ये बीजेपी के दो चार लोग नियमों की धज्जिया उड़ाएंगे ये कर्नाटक के इलेक्शन में हुआ है आपने देखा होगा बजरंग बली का नारा किसने दिया था बजरंग बली के नाम पर रोड किसने मांगे थे अयोध्या आप यूपी में राम के नाम पर रोड कौन मांगेंगे पुलवामा के नाम पर रोड किसने मांगे थे उस वक्त इलेक्शन कमीशन क्या आग पर पट्टी बांधकर बैठे थे अब बीजेपी हारने जा रही है मोदीजी हरणे जा रहे है। इसले सब उनको ये सुच रहा सुचरा आहे माझ्या माहितीप्रमाणे हे दोन्ही पक्ष कमळावरच लढतील बरं का कमळाबाई यांना ठेवून घेईल यांना जो कमळाबाईचा नाद जडलेला आहे बरं का त्याच्यामुळे कमळाबाई या दोघांनाही आपल्या पदरी ठेवून घेईल बरं का आणि सध्या त्यांना ठेवलेलंच आहे त्यांना सध्या ठेवूनच घेतलेलं आहे त्याच्यामुळे स्वाभिमान वगैरे गोष्टी त्यांनी सांगू नये मी जे सांगतोय हो ते सत्य आहे भविष्यात काय होतंय ते पहा आज माझ्या माहितीप्रमाणे शिंदे गँगचे अर्ध्यापेक्षा जास्त खासदार हे त्यांनी चोरलेल्या चिन्हावर लढायला तयार नाहीत बरं का त्यांना कमळाबाई बरोबरच राहायचं आहे अजित पवारांबरोबरची लोक सुद्धा कमळाबाई बरोबरच जाऊ इच्छित आहेत त्याच्यामुळे मी जे म्हणतोय ते सत्य आहे हे बरेचसे लोक यातले त्याला ना खात्रीच नाही आहे स्वतःच्या मतांची शिंदे आणि अजित पवार मतं आणणार कुठून चोरलेल्या पक्षाबरोबर मतं चोरता येत नाहीत ना मतंही शरद पवार साहेबांबरोबर आहेत आणि मतं माननीय उद्धव ठाकरे साहेबांबरोबर आहेत सत्तर हजार करोड का सिंचन घोटाळा शिखर बँक घोटाळा तुझ बारे में सबसे राष्ट्रीय स्तर पर जर आवाज उठायता नरेंद्र मोदीजीने उठायचा और दूसरे दिन वही घोटाले के बाद अजीत पवार को अपने पार्टी में लेकर डिप्यूटी सीएम बनाया उसका मतलब ये है कि आपकी सरकार जो आपके विरोधी है उनके ऊपर झूठे अपराध झूठे मुकदमे दायर करके उनके ऊपर दबाव डालता है अजीत पवार उसका उदाहरण है कल आपको अशोक चौहान को भी क्लीन चिट मिलेगा आदर्श घोटाले में आदर्श घोटाला हुआ ही नहीं मोदी हिटलर कर देंगे जो व्हाइट पेपर में आया है ना हो जाएगा यही तो विकास है यही तो भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने का उनका तरीका है कि भ्रष्टाचारियों को ही अपने पार्टी में लेकर भ्रष्टाचार खत्म कर दो अजीत पवार हेमंत विश्व शर्मा अशोक चौहान एकनाथ शिंदे हसन हां भावना गौड़ी ये सब भ्रष्टाचारी जो लोग हैं उनके खिलाफ जी ने जंग छेडा भ्रष्टाचार के खिलाफ तो विश्वास तो है यही विश्वास आहे ना और सबको अपने पार्टी में लेकर वॉशिंग मशीन में डालकर मंत्री बना दिया ये विश्वास मोदीजी जी वाचक शब्द विश्वास देवेंद्र फडणवीस या पंचवीस काय सत्तर हजार कुटीचा सत्तर हजार कोटीचा सिंचन घोटाळा पंचवीस हजार कोटीचा शिखर बँक घोटाळा बरोबर ना ह्याच्यावर देवेंद्र फडणवीस यांनी उत्तर द्यायला पाहिजे देवेंद्र फडणवीस यांची जीभ अडखळत असेल यावर उत्तर देण्यासाठी तर हा प्रश्न तुम्ही जे पी नड्डा यांना विचारला पाहिजे जे पी नड्डा यांना या, या प्रश्नाचं उत्तर येत नसेल तर हा प्रश्न तुम्ही देशाचे गृहमंत्री अमित शाह यांना विचारायला पाहिजे आणि अमित शाह सुद्धा उत्तर देऊ शकले नाही तर तुम्ही हा प्रश्नाचं उत्तर तुम्ही नरेंद्र मोदी ज्याने भ्रष्टाचार सहन करणार नाही भ्रष्टाचारांच्या मांडीला मांडे बसणार नाही भ्रष्टाचार खतम करू ही मोदी गॅरंटी असं ज्या वल्गना करत होते त्या मोदीजींना विचारलं पाहिजे या लोकांवर तुम्ही भ्रष्टाचाराचे आरोप केलेत देवेंद्र फडणवीस अजित पवारांना चक्की पिसिंग चक्की पिसिंग चक्की पिसिंग काय चक्की पिसाला पाठवणार होतात ना नवाब मलिक यांच्या बाजूला आज हे दोन्ही लोक तुमच्याबरोबर आहे विचारा देवेंद्र फडणवीस यांना चारे तुम का है लोग खोट बोलता है या राज्य से खोट बोलता है या देशाशी खोट बोलता है गैंग में गैंगवार होता है जिसने मुंबई का अंडरवर्ल्ड देखा है हमने देखा है तो जो गैंग्स थे बड़े बड़े उस गैंग में भी गैंगवार होता था और गैंग कहीं लोग आपस में एक दूसरे के खिलाफ लड़ते थे शिंदे गैंग में अब वही गैंगवार चल रहा है एक मंत्री और एक विधायक विधानसभा में हाथापाई करता है एक दूसरे को गाली गलोज करता है और फडणवीस जी बोलते हैं सब कुछ ठीक है यही हमारा विकास है तो विकास की व्याख्या बदलनी पड़ेगी आर एस एस को मैं एक पत्र लिखूंगा कि भाई महाराष्ट्र में जो विकास चल रहा है गैंगवार का वो तो उसे अगर आपके लोग उसे विकास कहते तो विकास की व्याख्या आपके शब्द कोष में बदल दीजिए है? कहा है, है? हाँ, की मीटिंग होगी ना हाँ. जरूर होगी और उसमें प्रकाश आंबेडकर जी भी शामिल होंगे अगर किसी को लगता है एमयूए में कोई दरार है मतभेद है तो ऐसा कोई नहीं है एमयू आगे जाएगा प्रकाश आंबेड आंबेडकर जी के साथ और इतने आगे जाएगा की देश की परिवर्तन में प्रकाश आंबेडकर जी का बडा योगदान रहेगा बघा प्रकाश आंबेडकर हे डॉक्टर आंबेडकरांचे नातू आहे ते लोकशाही आणि संविधानाचे रखवालदार आहेत चौकीदार आहेत प्रमुख चौकीदार आहेत सध्या प्रकाश आंबेडकर यांनी जे विधान केलं आहे ते सत्य आहे पुन्हा जर दुर्दैवाने या देशाच्या मोदी शहाचं राज्य आलं तर सामान्य माणसाच्या घरांवरही धाडी पडते कष्टकरी सामान्य माणूस जो पगारी जो जो नोकरी करतो कष्ट करतो आणि घरी पगार घेऊन येतो त्याला इडीवाले पकडून घेऊन जाते कष्टकऱ्यांना काही किंमत राहणार नाही शेतकऱ्यांना काही किंमत राहणार नाही त्याच्यामुळे प्रकाशजी जे बोलत आहेत ते, ते बरोबर बोलत आहेत आम्ही त्यांच्याशी सहमत आहोत हम सब मिलकर सुप्रियाजी को भारी से जिताएंगे मैं खुद हम लोग सब बारामती भी जा रहे हैं बारामती में शिवसेना का अच्छा होटिंग है हम भी वहाँ हमारा काम शुरू किया सुप्रिया जी दो लाख से भी ज्यादा होटों से बहुमत से वहां जीत जाएगी चाहे उनके सामने कोई भी खड़ा बारामती में जीतेंगे शिरूर में अमलकुल्ले जीतेंगे हमें पूरा विश्वास है जहा जहाँ महाविकास आगाड़ी के उम्मीदवार है वहां सब हम